Hello students, today we see the topic that is data transmission. In that data transmission we see the parallel transmission, then serial transmission, and then synchronization transmission and asynchronization transmission. Okay, see, that is modes of data transmission. Data transmission has two types. First, it is parallel transmission. Okay, second is a serial transmission. Okay, these serial transmission again has a two types, that is, first it is synchronous and second it is asynchronous. Okay, this is the modes of data transmission. Then we see one by one: parallel transmission, serial transmission, synchronous and asynchronous. Okay, see next. Then see the difference between serial transmission and parallel transmission. The first point is that all the bits of words are transmitted one after the other. मीन्स यहाँ पे जो बीट्स है वो कैसे ट्रांसमिट होते हैं, वन आफ्टर अदर, मीन्स एक के बाद एक. ओके, देन नेक्स्ट, इन पैरेलल ट्रांसमिशन ऑल बीट्स ऑफ द वर्ड आर ट्रांसमिटेड साइमल्टेनियसली ओवर सेवरल वायर्स. यहाँ पे जो बीट है वर्ड के वो कैसे ट्रांसमिट होते हैं, साइमल्टेनियसली ट्रांसमिट होते हैं. ओके, नेक्स्ट सेकेंड पॉइंट देखिए कंपेरिजन का. जो ट्रांसमिशन है, इन सीरियल ट्रांसमिशन इज अ स्लो ट्रांसमिशन, इन पैरेलल ट्रांसमिशन इज द फास्ट ट्रांसमिशन. जो ट्रांसमिशन होता है सीरियल में वो स्लो होता है और पैरेलल में कैसा होता है, फास्ट होता है. नेक्स्ट डिफरेंस देखिए, इन सीरियल ट्रांसमिशन इट इज सुटेबल फॉर लॉन्ग डिस्टेंस कम्युनिकेशन. सीरियल ट्रांसमिशन किसके लिए यूज होता है, ज्यादातर लॉन्ग डिस्टेंस कम्युनिकेशन के लिए यूज होता है. और पैरेलल ट्रांसमिशन किसके लिए होता है, इन स्मॉल डिस्टेंस कम्युनिकेशन, सुटेबल फॉर स्मॉल डिस्टेंस कम्युनिकेशन. नेक्स्ट देखेंगे हम लोग असिंक्रोनस ट्रांसमिशन की ब्लॉक डायग्राम और सिंक्रोनस ट्रांसमिशन की डायग्राम. ओके ओके, सी द डायग्राम ऑफ असिंक्रोनस ट्रांसमिशन. इन दैट दिस इज द डेटा बाइट्स विच वी हैव सेंड from transmitter to receiver, but in that there is a zero which is indicated as a start bit and one which is indicated as a stop bit. Okay, in this data bytes one after will be sent. In this data byte in between there is a time interval, and this time interval is not a fixed, it is variable. It will be 1 second, 2 second, or 3 second, so on. It is already seen in the diagram that this idle time will more and this idle time will be less. So the this time interval and this time interval has a different value or variable. Okay, this is the diagram for asynchronous transmission. Okay, then in this we see the next, it is synchronous transmission. Then after that we see the comparison of asynchronous and synchronous. Okay, then see the diagram for synchronous transmission. In this there is a data bytes which is sent, what that is, continuously from transmitter to receiver. Okay, in asynchronous there is a transmission of bits, that is one by one.
Okay, in the synchronous, the continuous data will be transmitted from transmitter to receiver, and in that we see that there is a block, and transmitter and receiver has a master clock. Okay, then master clock will be used for only what quantity of data will be transmit and receive for मेजरमेंट पर्पस. ओके, मास्टर क्लॉक हम लोग किस लिए यूज कर रहे हैं कि हम लोग ट्रांसमीटर से कितना डाटा ट्रांसमिट किया है और रिसीवर को कितना डाटा मिला है, ये अपने को पता चलता है. ठीक है, तो ट्रांसमीटर और रिसीवर के बीच में जो हम लोगों ने असिंक्रोनस में क्या देखा था, स्टार्ट और स्टॉप बिट, वो यहाँ पे नहीं रहता. देयर इज नो स्टार्ट एंड स्टॉप बिट. ऑल्सो इसमें जो है वो टाइम इंटरवल भी नहीं रहता है. टाइम इंटरवल या फिर आप गैप भी बोल सकते हो, ये भी नहीं रहता है. ठीक है, देयर इज नो टाइम इंटरवल इन सिंक्रोनस ट्रांसमिशन. ठीक है, उसके बाद में जो है कंपैरिजन देखेंगे. अभी ये डायग्राम में हो गया है अपना, कंपैरिजन देखेंगे. और यहाँ पे जो डेटा है वो कंटिन्यूअसली सेंड होता है. अगर ट्रांसमिशन के पास, ट्रांसमीटर के पास डेटा आया तो रिसीवर को वो कंटिन्यूअसली क्या करता है, सेंड करता है. उसके अपोजिट असिंक्रोनस में क्या होता है, अगर ट्रांसमीटर के पास डेटा आया हो तो वो वन बाय वन फिर रिसीवर को वो भेजता है. ठीक है, तो अभी कंपैरिजन देख लेते हैं असिंक्रोनस और सिंक्रोनस ट्रांसमिशन का डिटेल में, वन बाय वन पॉइंट्स में. सी द कंपैरिजन असिंक्रोनस एंड सिंक्रोनस. ये जो कंपैरिजन के पॉइंट्स है, आप लोग अगर सेपरेट क्वेश्चन आए तो यही पॉइंट्स को आप लोग डिटेल डिस्क्रिप्शन में भी ऐड कर सकते हो, या फिर कंपैरिजन आए तो कंपैरिजन में भी लिख सकते हो. ठीक है, तो फर्स्ट पॉइंट, दैट इज फर्स्ट पॉइंट इन असिंक्रोनस, सिंक्रोनाइज्ड बाय स्पेशल सिग्नल अलोंग द ट्रांसमिशन मीडियम. मीन्स यहाँ पे जो सिंक्रोनाइजेशन होता है वो स्पेशल सिग्नल से होता है. मीन्स इसमें क्या होता है, स्टार्ट बिट और स्टॉप बिट होता है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, स्पेशल सिग्नल. उसकी वजह से वो क्या होता है, ट्रांसमिशन होता है. तो इसमें क्या होता है, सिंक्रोनाइज्ड बाय एन एक्सटर्नल क्लॉक. इसमें क्या होता है, मास्टर क्लॉक जैसे मैंने बताया, इन सिंक्रोनाइज्ड बाय एन एक्सटर्नल क्लॉक. नेक्स्ट देखो क्या पॉइंट है, नेक्स्ट पॉइंट है ट्रांसफर ऑफ द डेटा विथ द शॉर्ट, सॉरी स्टार्ट एंड स्टॉप बिट एंड वेरिएबल टाइम इंटरवल बिटवीन डेटा यूनिट्स. जो डेटा ट्रांसफर होता है वो कैसे होता है, स्टार्ट स्टॉप बिट्स और जो इंटरवल होता है वो कैसे होते हैं, वेरिएबल होते हैं. जो मैंने बताया इंटरवल्स, जो टाइम होता है, आइडियल टाइम जो दिया है उसमें, वो कैसे कैसे होता है, अलग अलग होता है हर डेटा के ट्रांसमिशन में. ओके, और इसमें सिंक्रोनाइजेशन में क्या होता है, डेटा बिट्स आर ट्रांसमिटेड एज अ कंटिन्यूअस स्ट्रीम इन अ लाइन विद अ मास्टर क्लॉक. मीन्स वो डेटा जो है कंटिन्यूअसली क्या होते रहता है, सेंड होते रहता है. स्टार्ट स्टॉप बिट्स एंड गैप्स आर नॉट यूज्ड इन दिस सिंक्रोनाइजेशन, स्टार्ट स्टॉप बिट्स नॉट यूज्ड. नेक्स्ट पॉइंट देखो, असिंक्रोनाइजेशन में अ कॉमन क्लॉक इज नॉट नीडेड बिटवीन सेंडर एंड रिसीवर. इसमें जो है क्लॉक नहीं लगता है, कॉमन क्लॉक. और सिंक्रोनस में क्या लगता है, कॉमन क्लॉक. क्या करता है, ट्रांसमीटर को भी वही लगता है और रिसीवर को भी वही लगता है. इट शेयर्स द कॉमन क्लॉक बिटवीन सेंडर एंड रिसीवर. सेंडर मीन्स वही क्या, ट्रांसमीटर. ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखो क्या है, फोर्थ पॉइंट, स्लोअर डेटा ट्रांसफर रेट. असिंक्रोनस का जो डेटा ट्रांसफर रेट है वो स्लो है, और सिंक्रोनस का डेटा ट्रांसफर रेट कैसा है, हाई है. ठीक है, उसके बाद में असिंक्रोनस जो है वो सिंपल टेक्निक है, और सिंक्रोनस जो है वो कॉम्प्लेक्स टेक्निक है. उसके बाद में कॉस्ट का देखेंगे, असिंक्रोनस जो है चीप है, उसका जो हार्डवेयर है, हार्डवेयर कैन बी मेड चीपर. ओके, और जो सिंक्रोनस है वो कैसा है, कॉस्टली है. हार्डवेयर इज मोर एक्सपेंसिव, हार्डवेयर उसका जो है बहुत एक्सपेंसिव होता है. उसके बाद में सेवन पॉइंट देखो, सेंड्स वन बाइट और कैरेक्टर एट ए टाइम. इसे क्या करता है, वन बाय वन
सेंड करता है बाइट्स और कैरेक्टर एक ही इसमें, मीन्स एट ए टाइम वो क्या कर सकता है, मीन्स एक टाइम में सिर्फ एक ही कैरेक्टर या फिर एक ही बाइट वो भेज सकता है। तो सिंक्रोनस में क्या होता है, सेंड्स ब्लॉक्स और फ्रेम्स ऑफ डेटा एट ए टाइम। आप लोग क्या कर सकते हैं, एट ए टाइम एक जो इंफॉर्मेशन है उसका ब्लॉक्स या फिर एक फ्रेम्स एट ए टाइम भेज सकते हैं सिंक्रोनस में, ठीक है। उसके बाद में क्या है, सिंक्रोनस यूजेस आर्बिट्रेली टाइम इंटरवल। आर्बिट्रेली मीन्स वेरिएबल, ठीक है, वेरिएबल टाइम इंटरवल रहता है। जैसे कि मैंने बताया है कि अलग अलग टाइम पे इंटरवल रहता है डेटा बाइट्स में, तो इधर क्या रहता है, फिक्स टाइम इंटरवल रहता है, वेरिएबल टाइम इंटरवल नहीं रहता सिंक्रोनस में। एग्जाम्पल देखो असिंक्रोनस के, ईमेल, टेलीविजन, रेडियो। आपको पता है ईमेल को जो है ट्रांसमीटर भेज सकता है लेकिन रिसीवर जो है वो कभी भी देख सकता है। ऐसा ऐसा नहीं होता है कि ट्रांसमीटर और रिसीवर एट ए टाइम उधर प्रेजेंट रहने चाहिए। वैसे टेलीविजन में देखिए सैटेलाइट क्या करता है, सिग्नल भेज देता है टीवी पे, ठीक है, तो टीवी क्या होता है वो रिसीव कर लेता है, ठीक है। वैसे ही रेडियो भी, अभी सिंक्रोनस में देखो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग और टेलीफोन कन्वर्सेशन में, इसमें क्या होता है, दोनों साइड में वो जो पर्सन है वो प्रेजेंट होना चाहिए, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में भी और टेलीफोन में भी, ठीक है। अगर ए पर्सन कॉल कर रहा है बी को, तो ओ ए और बी दोनों कैसे होने चाहिए, वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग अटेंड करने के लिए प्रेजेंट होने चाहिए, तभी वो कम्युनिकेशन होगा या फिर डेटा ट्रांसमिट होगा, उसी को ही हम लोग क्या बोलते हैं, सिंक्रोनस ट्रांसमिशन। ओके, नेक्स्ट पॉइंट देखो, लेस इफिशियंट। असिंक्रोनस कैसा है, लेस इफिशियंट है, तो सिंक्रोनस कैसा है, मोर इफिशियंट एंड रिलायबल। इफिशियंट एंड रिलायबल, रिलायबल मीन्स ट्रस्टफुल। ओके, उसके बाद में जो है असिंक्रोनस क्या है, लेस डेटा पासिस पर यूनिट टाइम। उसके इसमें जैसे कि मैंने बताया कि स्टार्ट स्टार्ट बिट और स्टॉप बिट होता है, मीन्स एक्स्ट्रा बिट उसमें कैसे ऐड हो जाते हैं, तो उसके वजह से हम लोग क्या क्या होता है, लेस डेटा जो है पास होता है असिंक्रोनस में। तो सिंक्रोनस में जो है उसमें कोई स्टार्ट और स्टॉप बिट नहीं होता है, ठीक है। इसके वजह से क्या होता है, मोर डेटा हम लोग क्या कर सकते हैं, पास कर सकते हैं, तो मोर डेटा पासिस पर यूनिट टाइम, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो टॉपिक है आपका डेटा ट्रांसमिशन वो हो चुका है, और नेक्स्ट टॉपिक हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। थैंक यू।